सर मैंने ये टिकट कल बुक की थी और आज मेरी ट्रेन 4 घंटा लेट है, अभी तक मेरी ट्रेन आई क्यों नहीं है? अरे सर आ जाएगी, थोड़ा वेट तो कीजिए। नहीं नहीं, मुझे वेट नहीं करना, आप मेरी टिकट के मुझे पूरे 3,000 रुपये रिफंड कीजिए। ट्रेन लेट होने पर रिफंड? सर आप लोग भी ना, लगता है आपको पता ही नहीं है। एज पर IRCTC अगर मेरी ट्रेन 3 घंटे या उससे ज्यादा डिले हो जाती है तो मुझे मेरी टिकट का फुल रिफंड वापस मिलेगा। बस मुझे मेरा टिकट विंडो पे जमा कराना है विद ऑल डिटेल। आप मेरा रिफंड जल्दी से प्रोसेस कर दीजिए, वरना मैं आपकी कंप्लेंट इस नंबर पे कर दूंगा। नहीं नहीं सर, कंप्लेंट मत कीजिए, मैं आपका रिफंड अभी प्रोसेस कर देता हूँ। आप बस ये वीडियो अपने घुमक्कड़ दोस्तों और फैमिली मेंबर को शेयर कर दीजिए और मेरे इस छोटे से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।